हाँ दिख रहा, हाँ एक बज रहा ऑन है, हाँ है। चप्पल भी खोलना होगा? नहीं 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 चप्पल से भीगने से क्या होगा? सर चश्मा दे दो, चश्मा गिर जाएगा, इधर उधर होगा बहुत स्पीड। नहीं गिरने का चांसेस है गिरने का। अच्छा टूटेगा उटेगा तो कुछ नहीं, सर गिरने का डर है। तो सामने क्या पकड़ोगे सर? आप जेट्स की पकड़ोगे, टोपी पकड़ोगे? इतना सामान लाना हुआ है सर आपने। चश्मा दे, ये पकड़ जाता हूँ ना साइड में। वो हटा दो यार। ये मैं दोनों पहन लिया, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ ये सही है। अरे मजा आता नहीं है। बोला ही तो हमने तुम्हें सबसे अच्छी राइड कराई है, हमने सबसे अच्छी राइड कराई है, ये सब बेकार राइड है। हाँ लाओ पहन लो लाओ। अरे सर हमारे नहीं आ रहे मेरे को ढाई। आराम से आराम से। अरे पकड़ो पकड़ो, मदद करो मदद करो भैया, चोट लोट लग जाएगी। मेरा छोड़ दो भाई, मैं अभी नहा के। सर भीगने से इतना डरते हैं, भीगने को मजा आता है, वैसे तो करता लगता डूब जाएंगे। भाई जो पानी में धक्का दे दूँ तो मेरे को गुस्सा आ रहा है सर। प्यारे आगे नहीं धक्का दे दूंगा सर को पानी में। नहीं सर इतना डर कर तो जो ऐसा करता तो पानी में तो थोड़ा मजा आता है। जाओ बैठो विशाल। बोला था हाथ छोड़ दिया था तो हाथ में छोड़ रहे। अरे सर आप और आपकी टोपी।